ऑपरेशन प्रहार रे विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत बरगढ़ पद्मपुर अंचल निशा कारबार उपरे जोरदार धरपकड़। आज पद्मपुर उपखंड पाइकमाल थाना सोढ़ा गाँव जड़े युवक दिनेश बेहरा को धरी पुलिस। से बहु दिन धरी निशा कारबार कर आसुला। 550 बोतल कफ सिरप जबत कर 2250 टंका ता निकटर जबत होती। अंचल दिनक दिन निशा कारबार बढ़ुवा देखि पुलिस चढ़ाऊ करथिला। दिनेश बेहरा घरे चढ़ाऊ कर पुलिस एक विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत करछि। ए संपर्क में पद्मपुर एसडीपीओ सूचना दैछन्ति। सोढ़ा गाँव दिनेश बेहरा बापा भक्त प्रसाद बेहरा अंडर पाइकमाल पीएस से इलिगाली कफ सिरपर बिजनेस करुचे एवं से बहु मात्रा रे ता घरे इलिगाल कफ सिरप को से स्टोर करुचे। गोटे स्वतंत्र टीम करिकी एक्जीडी मजिस्ट्रेट को रिक्वेशन देकी से गाँव को प्रोसीड करते। गाँव को जल्दी प्रोसीड करिकी एनडीपीएस एक्ट अनुसार समस्त कार्यानुष्ठान करिकी ताकू सर्च एंड सीजर करथिले। बरगढ़ पुलिस यही प्रकार गतिविधि को आद्य सहिबा नहीं एवं यार सबु प्रकार तांको अगेंस्ट कार्यानुष्ठान करा जिवो। सबु लीगल वे तांको अगेंस्ट एक्शन निया जिवो।